Good morning and Jai Hind children. Welcome in today's revision class. Children, we are going to prepare for our unit test 2 examination. First, we will revise the chapter number 8, Reproduction in Animals. We all have learned, but today we will revise because the questions will come from between the lesson. Okay, let's revise. Children, I am going to share one PDF where you will find your book pages, and it is on page number 72. What is the name of the lesson? Reproduction in Animal. We will learn why animals need to reproduce and how animals reproduce and how animals take care of their young ones, and about the life cycle of hen, frog, cockroach and butterfly. Okay children, let's read for children. You know, animals, what is reproduction? What is reproduction? Reproduction means to give birth to a young one of its own kind. Apne jaisa hi ek animal ko birth dena reproduction kehlata hai. And generally animals reproduce by two ways. One is animals reproduce by laying eggs. Ya to wo egg deke karte hai reproduce. And the second is by giving birth to their babies. और अपने ही जैसा एक बेबी को बॉर्न करते हैं जो कि बाद में एक बिग एनिमल उनके जैसा ही बन जाता है. तो दीज आर द टू मेन मेथड्स ऑफ रिप्रोडक्शन, दैट इज द एनिमल रिप्रोड्यूस बाय लेइंग एग्स एंड एनिमल्स रिप्रोड्यूस बाय गिविंग बर्थ टू देयर बेबीज. एनिमल्स दैट रिप्रोड्यूस बेबीज, यू नो व्हाट दे आर कॉल्ड? If the question will come like that, name the animals that give birth to their babies and feed them milk are called, then what you will answer? Mammals. What you will answer? Mammals. Mammals are the animals that they give birth to babies and feed them on milk. Human being, tiger, dog, horse, these are the examples of some mammals. And children, you know, mother animals feed their young one by their own milk and it's take care for her. और उस अपने young one का बहुत ध्यान रखती है और उसको अपने milk से feed कराती है. और इन animals को हम क्या कहते हैं? Mammals. You will be able to solve the questions based on this. Yes children, these are the examples. Here you can see a baby monkey with its mother. ये देखो इसकी mother के साथ है. Type of animal में क्या था ये? ये arboreal animal भी था, लास्ट लेसन में पढ़ा था. ये प्लांट ट्रीज पे रहता है एंड इट इज अ मैमल आल्सो, टेरेस्ट्रियल एनिमल. मैमल, मैमल क्या करते हैं? अपने यंग वन को फीड कराते हैं. देखो इसका छोटा सा गिव बर्थ टू देयर यंग वन, एक छोटा सा बच्चा को बर्थ दिया ना, एग नहीं ना दिया. एंड हियर आर अदर पपीज विद देयर मदर. यू कैन सी हियर सो क्यूट पपीज विद देयर मदर डॉग ना. एंड a mother dog, that is a mother mammal, give birth to the babies like this. They can be one or they can be many in number, like as in dogs, but human being it is more one. But in some animals these are more than 2, 3, 4, 5. Okay, and children, there are different types of animals that lay eggs, such as birds, frog, fishes, turtle, lizard, crocodile, snake, cockroach, butterfly, mosquitoes, they all reproduce by laying eggs. इतने सारे animals हैं जो कैसे reproduce करते हैं? Reproduce करना मतलब give birth to their babies. तो कैसे अपने babies को birth करते हैं? वो what they do? वो क्या करते हैं? Some animals egg देते हैं और वो एग को हैच करते हैं, उसको वार्म्थ देते हैं. जब वार्म्थ उसको गर्मी पहुंचाते हैं बहुत देर तक, फिर उस एग में से क्या हैच होके निकलता है? एक छोटा सा सेम एनिमल का एक छोटा सा चिक निकलता है, इंसेक्ट का रहता है, प्यूपा वगैरह में से एक सेम निकलते हैं बेबी टाइप, और दे डेवलप इनटू एडल्ट. ओके, दिस इज द अनदर प्रोसेस ऑफ गिविंग बर्थ टू देयर बेबीज, दैट इज रिप्रोडक्शन. If the question will come, you can find easily the which animals give birth to babies and which animals give birth to their through
laying eggs. And children, I am going to share the another page, that is the structure of egg. Yes, I have shown you this also. Now that this is the part of an egg. एक एग का क्या स्ट्रक्चर होता है? The outermost white color covering थी ना, वो हार्ड कवरिंग होती ना, आपने एग देखा है ना, चिक, ये एग शेल, what it is called? Egg shell. The outermost covering of the egg is called egg shell. And the innermost yellow color portion is called yolk. It is full of protein. And this is the main important thing. This is the embryo. What is this? This is the embryo. You all can identify this. Here it is not written, but this one is embryo. This will develop into a baby chick. These are the, ये उसका खाना है, nutrition, protein है. इस protein को खा करके ये एक बड़े chick के में बदल जाएगा. और ये albumin, white color का jelly जैसा जो structure यहाँ भरा हुआ है, this is called albumin. And this circle portion, this is yellow portion is yolk. And this dot type portion, this is called embryo. E-M-B-R-Y-O. And this is eggshell. If the exam, this supposing test, the structure of parts has been come, then you can identify that number one is eggshell. Here, is, this will be called as number two. Number two is embryo, number three is yolk, and number four is albumin. Okay, number one, eggshell, number two, embryo, number three, yolk, number four, albumin. Like that, you can identify and label it. Good. And this is the life cycle of a hen. In this picture, you can say what the hen is doing, dear. In this picture, mein hen kya kar rahi hai? The hen warms the egg. In ando ko garmi de rahi hai. In this picture, the hen, what hen kya kar rahi hai beta? The hen warms the egg. Aur fir warm karne se kya hua? Iska outer wala jo eggshell tha, wo toot gaya. Aur uske andar se ek chick nikal ke aaya. Baby chick, jo embryo tha, jo hum logon ne previous wale mein, ye dekho, ye jo embryo tha na ye embryo kis mein badal gaya, aur ye wala eggshell toot gaya. Albumin, ये योग पूरा खत्म हो गया, इसने योग को खा लिया और ये बड़ा हो गया. And it develops into a chick. देखो केवल आउटर कवरिंग है और चिक है ये. आउटर कवरिंग टूटता है, उसके अंदर से चिक निकल आया. This is called hatching. और आफ्टर हैचिंग ये यंग वन यंग चिक में बदल जाता है. ऐसे उसके लेग्स डेवलप हो जाते हैं, प्रॉपर फेदर्स आ जाते हैं, डिफरेंट टाइप्स के फ्लाइट फेदर्स आने लगते हैं, बॉडी फेदर्स, और ये चिक में बदल जाता है. और फिर यंग चिक किस में बदल जाता है? एडल्ट में बदल जाता है. अगेन ये एडल्ट अंडे देता है एंड अगेन ये फिर इसको वार्म्थ करता है एंड ये साइकिल कंटिन्यूअस चलती है. दिस इज कॉल्ड लाइफ साइकिल ऑफ अ हेन. एंड द फीमेल फ्रॉग लेज हंड्रेड्स ऑफ एग. और फ्रॉग क्या करता है? वाटर में हंड्रेड्स ऑफ एग देता है. एंड द बेबी टाइनी बेबी फ्रॉग इज कॉल्ड टैडपोल. टाइनी baby frog is called tadpole. A tadpole, how it looks? This is the tadpole. If the picture will come in the exam, you can identify the tadpole. There are the two stages of tadpole. This is a tadpole that looks like a fish and it swims in water and eats water plant. And later on, this tadpole grows legs. Ye dekho, this tadpole ke chote chote se kya hai? Leg grow kar gaye hai na? एंड फाइनली बाद में क्या होता है? ये टेल डिसअपीयर हो जाती है और ये टैडपोल यंग फ्रॉग में चेंज हो जाता है. ओके, द यंग वन ऑफ फ्रॉग इज कॉल्ड टैडपोल. दिस इज द लाइफ साइकिल ऑफ कॉकरोच. इधर देखो, ये कॉकरोच का एग शेल है, एग केस होता है, झिल्ली जैसी होती है, इसके अंदर एग होता है. एग में से क्या निकलता है? निम्फ, स्मॉल कॉकरोचेस. इसमें बहुत बार मोल्टिंग होती है. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मोल्टिंग? शेडिंग ओल्ड स्किन. ये अपनी स्किन बार बार गिराता है, इसकी नई स्किन आती है. तो ये जो प्रोसेस शेडिंग ऑफ ओल्ड स्किन होता है, उसको मोल्टिंग कहते हैं. एंड बाद में ये एडल्ट में बनता है, फिर ये एडल्ट ऐसा एग देता है, फिर ये निम्फ बनता है. ठीक है, जैसे एज यू हैव सीन इन द प्रीवियस पिक्चर, यहाँ पे देखा टैडपोल किसका यंग वन है? फ्रॉग का. और वैसे निम्फ किसका यंग वन है? इट्स कॉकरोच. कम टू द नेक्स्ट.
This is the butterfly. Butterfly also gives hundreds of eggs on leaves. और उससे जो लार्वा निकलता है, that is called caterpillar. Children, you know, when the baby insect looks different from the parent insect. ये देखो ये parent insect है, इससे इसका ये baby insect जब बिल्कुल अलग दिखता है, तो उसको क्या कहते हैं? Caterpillar. What it is called? Caterpillar. ठीक है? The caterpillar क्या करता है? Eat करता है किसको? Leaves और grow करता है. Then it makes a shell around it और इसके चारों ओर shell बना लेता है, जिसको कि हम cocoon कहते हैं. What we say? Cocoon कहते हैं ना? And the caterpillar grows into inside it. और ये stage को क्या कहते हैं? Pupa. What is this stage is called? Pupa. These all things are in your book. Now children, answer me. Animals that give birth to their babies? Name. हाँ, you can give any example. Animal that give birth to their babies? किसी भी example को आप बोल सकते हैं. Cow, dog, monkey. हाँ? The white liquid around the yolk of an egg. एग के चारों, एग के चारों जो व्हाइट कलर का लिक्विड था उसको क्या कहा? ये एग के लिए व्हाइट कलर का लिक्विड जो योक के चारों ओर था, अराउंड द योक, दैट इज कॉल्ड एल्बुमिन. व्हाट इट इज कॉल्ड? इट इज कॉल्ड एल्बुमिन. बेबी इंसेक्ट दैट लुक लाइक पेरेंट इंसेक्ट, जो एकदम अपने पेरेंट इंसेक्ट के जैसा दिखता है, दैट इज कॉल्ड निम्फ. उसको क्या कहते हैं? निम्फ कहते हैं. और जो डिफरेंट दिख रहा था तो उसको क्या कह रहे थे बेटा? लार्वा. दैट इज कॉल्ड लार्वा, जो डिफरेंट दिखता है. और जो सेम दिखता है उसको क्या कहते हैं? निम्फ कहते हैं. नाउ द स्टेज एट विच कैटरपिलर ग्रोज इनसाइड द कोकून, इस स्टेज को क्या कहते हैं? द स्टेज एट विच अ कैटरपिलर ग्रोज इनसाइड द कोकून, प्यूपा. ठीक है? एंड चिल्ड्रन, सम अदर एनिमल्स लाइक फिश ले थाउजेंड्स ऑफ एग इन वॉटर. यंग फिशेज हैचेस फ्रॉम दैट एग. देखो इधर यंग टर्टल, इधर देखो इस एग में से टर्टल निकल रहा है. एंड क्रोकोडाइल क्या करता है? ये एक डिग करता है ग्राउंड में होल, एक गड्ढा बना करके उसमें जा करके हैचिंग करता है. ठीक है? अपने अंडे देता है. This is the hatching of the crocodile. Okay? Now, this is the keyword. What is reproduction? The process by which living things produce their young one is called reproduction. What is nymph? A young insect that look like the parent insect. बिल्कुल parent insect जैसा देखेगा तो क्या बोलेंगे? Nymph. Cockroach में देखा था ना? And what is molting? Shading of skin by animals. Animals अपनी skin को shade करके nymph cockroach में बदला था ना? That is called molting. And what is larva? A young one that looks like different from the parent animal. जब ये parent animal से अलग दिखता है तो हम इसको क्या कहते हैं? Larva. ये सब हम लोगों ने पढ़ लिया. The process by which animal produce their young one is called reproduction. Animals reproduce by giving birth to their babies or by laying eggs. Two methods होते हैं, या तो बच्चे को जन्म देते हैं या egg देके करते हैं. और animals जो अपने young one को birth देते हैं और उनको अपना milk भी पिलाते हैं, they are called mammals. और कौन-कौन से animals आपके egg देते हैं? Bird, frog, fish, turtle, lizard. There are many animals, snakes, cockroaches. They reproduce by laying eggs. ठीक है बेटा? Now let's do the book exercises. Children, as you all have done the book exercises, let's revise. एक बार हम लोग revise करते हैं. I hope you all have done, but in the exam it can be come from between the lessons. So you have to read each and every line of the lesson. Let's do the book exercise. इस टाइप के ही questions आएंगे. There will be four answers and you have to take the correct one. Test में आपके ऐसे type के question रहेंगे. This is the format of question. This is the process by which animals produce their young one. उस process को क्या कहते हैं? Reproduction. ना? One of the following give birth to many babies at a time. एक बार में बहुत सारे babies को birth करता है cow? No.
यस डॉग कभी एक देता है नहीं, डॉग के तो 5-6, 4-5-6-7 बच्चे भी होते हैं ना। मेनी बेबीज, ह्यूमन बींग मेनी बेबीज नहीं देते, बहुत हार्डली 2 देते हैं। एंड मंकी नो, डॉग। द आंसर इज डॉग। वन ऑफ द फॉलोइंग डज नॉट ले एग्स, स्नेक, क्रोकोडाइल, कॉकरोच, बियर। बियर एग नहीं देता है, बियर का क्या होता है, इट्स गिव बर्थ अ बेबी। दिस इज अ बेबी फ्रॉग, ये बेबी फ्रॉग कौन है, टैडपोल, निम्ब, काफ और लार्वा। टैडपोल, बेबी फ्रॉग को क्या कहते हैं, टैडपोल। निम्फ क्या है बेटा, निम्फ इज द बेबी कॉकरोच, और काफ द बेबी काऊ, एंड लार्वा ये तो आपका बटरफ्लाई वगैरह का जो होता है। दिस टर्म इज यूज फॉर लार्वा ऑफ अ बटरफ्लाई, और बटरफ्लाई के लार्वा का एक स्पेशल नेम होता है, उसको क्या कहते हैं, इट इज कैटरपिलर। द टर्म यूज फॉर द लार्वा ऑफ अ बटरफ्लाई इज कैटरपिलर, ना उसको क्या कहते हैं, कैटरपिलर। लेट्स डू दिस। मैमल्स फीड देयर यंग वंस ऑन देयर मिल्क। द ग्रोइंग बेबी फाउंड इनसाइड एन एग इज कॉल्ड एन एम्ब्रियो। जो एक डॉट सा दिखाया था ना स्ट्रक्चर, वो एम्ब्रियो होता है जो कि बाद में बदलता है चिक में। अ टैडपोल हैज अ टेल एंड लुक्स लाइक अ फिश, एक टेल होती है और फिश के जैसा दिखता है। द शेडिंग ऑफ स्किन बिफोर न्यू स्किन ग्रोज इज कॉल्ड मोल्टिंग। व्हाट इट इज कॉल्ड, इट इज कॉल्ड मोल्टिंग। एंड अ कैटरपिलर मेक्स अ शेल कॉल्ड अ ककून अराउंड इट्स बॉडी। लाइफ साइकिल ऑफ कैटरपिलर में पढ़ा है ना, सब लोग पिक्चर्स को बहुत ध्यान से पढ़ के सारे उसकी लेबलिंग याद कर लेना। मैमल रिप्रोड्यूस बाय लेइंग एग्स, दिस इज ट्रू और फॉल्स। क्या मैमल एग देते हैं, नो इट इज फॉल्स। द वाइट ग्लू लाइक लिक्विड अराउंड द योक इज कॉल्ड एल्बुमिन, ये इज ट्रू। और जो येलो कलर का उसमें होता है थिक, वो योक कहलाता है, और जो एक व्हाइट कलर का स्पॉट बीच में होता है वो एम्ब्रियो होता है। द बेबी ऑफ ए कॉकरोच इज कॉल्ड अ कैटरपिलर, फॉल्स। द बेबी ऑफ द कॉकरोच इज कॉल्ड निम्फ। अ कैटरपिलर किसका बेबी होता है, बटरफ्लाई का। अ कैटरपिलर शेड्स स्किन मेनी टाइम्स, यस ट्रू। अ टर्टल डिग्स अ होल इन द ग्राउंड टू ले एग्स, यस। एंड क्रोकोडाइल ऑल्सो ना। Now give example, animals that give birth to their babies, any two, cow, human being. Animals that lay eggs, birds, turtles. Insect whose babies look like their parent insect. उनको कहते क्या है, ये नहीं लिखना है, इनके 2 examples देने हैं. They are cockroach and grasshopper. And mammals that give birth to many babies at a time. डॉग्स एंड कैट्स, ये ऐसे मैमल्स हैं जो एक बार में बहुत सारे बेबीज को भी देते हैं। बट चिल्ड्रन, हियर इज अ वर्कशीट फॉर यू, जस्ट ट्राई टू डू इट। चलो हम लोग इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, एंड आई विल शेयर इट ऑन एडोनेक्स ऐप पे, ये आपको मिल जाएगी। जस्ट नाउ यू सॉल्व, ओके। लेट्स डू, गेस हु आई एम, ठीक है, हमको बताना है ये इसके बेसिस पे ये किसका नाम है, आपको बताना होगा। आई गिव बर्थ टू यंग वन, विच ग्रुप ऑफ एनिमल्स बिलोंग टू, जो अपने यंग वन को बर्थ देते हैं उनको क्या कहते हैं। अभी हम लोगों ने पढ़ा था ना, व्हाट दे आर कॉल्ड बेटा, दे आर कॉल्ड मैमल्स, MAMMALS। Come to the next. I can fly and reproduce by laying eggs. कौन होता है जो कि बर्ड के जैसा फ्लाई भी करता है एंड रिप्रोड्यूस बाई लेइंग एग्स। एंड आई लुक लाइक माई पेरेंट बट आई डू नॉट हैव विंग्स। यू हैव टू सॉल्व दिस, यूज योर ब्रेन एंड सॉल्व दिस चिल्ड्रन। आई बिल्ट अ नेस्ट टू ले एग्स एंड टेक केयर ऑफ माई बेबीज। Yes, these all are from your book, huh? And you have to find out. And I look different from my parent and look like a worm.
यू हैव टू सॉल्व इट. आप सब इसको बुक से पढ़ के सॉल्व करोगे एंड आई विल शेयर द आंसर इन एडोनेक्स ऐप. एडोनेक्स ऐप में मैं इसका आंसर शेयर करूंगी. दिस टाइम यू ट्राई टू डू योर सेल्फ. आप अपने आप से करने की कोशिश करोगे. अब वन एक एग्जाम्पल मैंने करके यहाँ आपको दिखा दिया. ऐसे ही आप करोगे. यू जस्ट राइट द आंसर्स एंड आई विल शेयर. ये सॉल्व एक्सरसाइज मैं आपको दूंगी. हाँ, अ बेबी फ्रॉग इज कॉल्ड. बेबी फ्रॉग को क्या कहते हैं? टैडपोल कहते हैं ना. अ येलो पार्ट इनसाइड एन एग इज कॉल्ड. जो बीच में होता है उसको क्या कहते हैं बेटा? इनसाइड एग योक कहते हैं. एट कैटरपिलर ग्रोज इनसाइड अ. एक कवरिंग के अंदर में कैटरपिलर ग्रो करता है उसको क्या कहते हैं? आपको लिखना है. अ नेम्फ लुक लाइक्स अ पैरेंट बट इट डज नॉट हैव डैश. फिशेस रिप्रोड्यूस बाय लेइंग डैश. चिल्ड्रन यू ऑल दिस इज टुडेज वर्क. यू हैव टू सॉल्व इट एंड यू विल सी द आंसर ऑन एडोनेक्स ऐप. और आप उसको मैच करके देखोगे कि आपका एडोनेक्स ऐप से आंसर मैच कर रहा है कि नहीं. ओके एंड मेक इट करेक्ट. एक और है आपको यहाँ पे क्या करना है? ट्रू फॉल्स. ऑल एनिमल्स रिप्रोड्यूस इन द सेम वे. ये ट्रू है या फॉल्स? सेम वे में तो नहीं करते. ये तो ये फॉल्स हुआ. कैट्स आर मैमल्स. ट्रू और फॉल्स? अ टैडपोल हैज अ टेल एंड टेल एंड लुक लाइक्स अ फिश. एट द सेंटर ऑफ द एग लाइज द एल्बुमिन. द बेबी फ्रॉग इज कॉल्ड अ टैडपोल. अ बेबी बटरफ्लाई इज कॉल्ड अ निम्फ. सम आर ट्रू एंड सम आर फॉल्स. दीज आर द टू वर्कशीट्स विच यू हैव टू सॉल्व. ओके एंड आई विल शेयर द आंसर ऑफ दिस वर्कशीट ऑन योर एडोनेक्स ऐप. कहाँ पे रहेगा? जो यूनिट टू सिलेबस का चैप्टर है ना, यूनिट टू सिलेबस चैप्टर. There you will find the answer of these worksheets. इन worksheets के answer आपको वहां पे मिल जाएंगे. Okay children? Try to solve yourself. I will share answer, but आपको lesson समझ में आ गया है. अब आप इस तरीके के तो new questions exams में आएंगे. Then you must have habit to solve the new questions. आप इस new worksheet को दोनों को solve करोगे and match. Just a minute. I will share that on your Edenext app and you see the solved one from there. Okay children, meet you soon in the next class and we will revise. Till then, continue reading the chapter. Lagatar dono lesson ko aap padhte rahoge and learn it. Okay children, the book exercises as well as the diagrams, the labeling of the diagram, identification of the diagram. Koi picture deke pehchanne ko bhi aapko bol sakta hai. कोई लार्वा का पिक्चर देके बोल सकता है. किसी भी एनिमल का यंग वन का पिक्चर देके पूछ सकता है, ये किस एनिमल का है यंग वन. देन तो आपको पहले पिक्चर को पहचानना आना चाहिए ना. देन यू विल बी एबल टू सॉल्व दैट. ओके चिल्ड्रन, नाउ इट्स टाइम टू सॉल्व द वर्कशीट. ओके, आफ्टर फ्यू मिनट्स यू विल गेट दैट वर्कशीट ऑन योर एडोनेक्स ऐप. ऑन कौन से चैप्टर में आपको मिलेगा? यूनिट टू सिलेबस एंड वर्कशीट वाले चैप्टर में. मैं उसको सॉल्व करके दूंगी. आप यू मैच द आंसर्स फ्रॉम देयर. ओके चिल्ड्रन, बाय बाय. मीट यू सून इन द नेक्स्ट क्लास.